who has done a fabulous job of the kind of song and dance, and his Parvati as well. Woohoo! Beautiful, amazing dance, and the way you both bring it in is so much rigor and energy. I loved it. Was it tough for you to be under his tutelage? Because I think sir banate hain realistic picture aur thodi si realism bhi rakhte hain. So was that there in the kind of brief to you as well? Because you really look like a fighter who's just fought a war and come back. पहली बात तो थैंक गॉड हम पूरी कास्ट को ले लिया, वरना ये बजाते बजाते थक जाते बेचारे हर इंट्रोडक्शन पे. See, I've grown up wanting to be part of cinema. He is one director who I can say, and I think we all will agree, his vision has always been for the big screen. He is a cinematic director in the sense ki inki filmein dekhne ke liye bade parde pe hi maza aata hai. I feel our trailer, we all consume it on the phone now, but I feel today also when you see it on the big screen, there is a certain joy. Ek actor ki zindagi mein bahut kam aise mauke aate hain jahan pe a filmmaker with this kind of vision has the patience and the belief that they want to give you this opportunity to present a story that I think deserves to be told. I think main cheez thi ki jab unhone kahani mujhe batai aur unhone mujhe bahut sankshep mein batai thi kahani, but I felt that this is a story that must be told. We always speak about patriotism, about valor, about courage, and today those themes are very very relevant in society in general. I feel ye us samay se chala aa raha hai jab bahar se logo ko rokne ke liye एक विराट बलशाली हिंदुस्तानी सेना खड़ी की जा रही थी, एंड दैट इज द होल थॉट बिहाइंड द फिल्म, दैट इंडिया यूनाइटेड कुड हैव फॉट द इन्वेडर्स, बट देन व्हाट ऑल ट्रांसपायर्ड. सो देयर इज अ सर्टेन, आई फेल्ट अपॉर्चुनिटी गेव मी टू एक्सप्लोर अ करंट थीम इन अ पीरियड सेटिंग, मुझे वो बहुत इंटरेस्टिंग लगी. और साथ ही में ही इज बिन एन एक्टर हिमसेल्फ, ही इज सो चार्मिंगली डिसआर्मिंग एज अ ह्यूमन बींग ऑन सेट. पता है वो आके आपको बहुत सीरियस सी चीज एकदम सटली प्यार से बोलकर, तो ऐसे डायरेक्टर के साथ मैं जिंदगी भर काम करना चाहूंगा, बिकॉज इनके साथ कभी स्ट्रेस नहीं होता, इनके साथ कभी स्ट्रेस नहीं होता, इनके साथ हमेशा लगता है कि यार आज सारे शॉट हो जाएंगे, फिल्म आज ही खत्म हो जाएगी, और नहीं भी होंगे तो कल हो जाएंगे, कल हो जाएंगे. पर आप टेंशन नहीं लोगे, क्योंकि आप टेंशन लोगे तो स्क्रीन पे दिखेगा, हम नीचे सब टाइटल नहीं डाल पाएंगे कि आज हमें ये करना पड़ा, इस वजह से ये शॉट नहीं हो पाया. So he is very charming, he is very relaxed, and he is always confident about what he wants to do. So as an actor, फिर मुझे पता है मुझे acting पे ध्यान देना है. He is in command of everything without showing he is in command, and I love that about. And the calm in the storm, I would say. He is. Yeah? He genuinely is. Ashutosh, this has been your largest production in terms of the number of people you've had to showcase in a film, because ये सबसे बड़ी war थी 18th century की. Yeah, that's right. तो ये बहुत आपके लिए production wise बहुत heavy रही थी. Heavy तो थी, but मुझे सबसे बड़ा सपोर्ट तो सुनीता का था. We will bring her on in a while. And तो हर बार मैं जब एक टॉपिक चूज करता हूँ तो पहले मैं सवाल उसी को पूछता हूँ कि ये मैं करने जा रहा हूँ. अभी मोहनजोदारो की है, अब ये करें. So she heard the script, she liked it, and she said, "Yes, regardless of anything, this has to be made." That's why, sir, you're so successful. You have a magical woman behind you, and here it's Parvati behind Sadashiv. Parvati, banke kaise laga? No, but Parvati in the trailer also she says, "Main aage aa jaungi." So, wo. दुख में आगे आ जाऊंगी. नहीं, तुम सुख में भी आगे रहो यार, कोई फर्क नहीं. यार सबको बहुत अच्छी लगी है मैं आपकी मराठी लाइंस, कुछ बोलना है मराठी में? अभी ज्यादा बोल के खराब नहीं करती हूँ. अच्छा, बट यू स्पोकन रियली वेल है. थैंक यू. पहली बात तो आई वुड वांट टू से यू आर लुकिंग लाइक यू वॉक्ड आउट ऑफ मन में शिवा पार्वती बाई द ग्रीन साड़ी एंड द नथ. Thank you. And you're looking very pretty. Thank you so much. Same to you as always. Kriti, honestly, to be in a historical film, this has been a first for you, and to hold that talwar, I know we had this conversation. Yes. But सबसे exciting चीज़ आपके लिए to be a part of this movie has been what? I think the entire experience. I think you know, as he said, his films are like very very grand, and to be a part of that magical world. Yeah. And I also really feel that Ashu sir बनाते पीरियड फिल्म्स हैं, लेकिन उनके जो कैरेक्टर्स होते हैं ना, उनमें एक कंटेम्प्ररी गुण होते हैं, फीलिंग होती है. द वे ही इज गिवन सो मच स्ट्रेंथ टू पार्वती बाईस कैरेक्टर, आई फेल्ट वेरी एक्साइटेड व्हेन आई वाज प्लेइंग हर. एंड आई थिंक वी वर फाइंडिंग पार्वती बाई टुगेदर एवरी डे, विच वॉज सो एक्साइटिंग. एंड ही नोज एग्जैक्टली वॉट ही वॉन्ट्स, वॉट ही डजन वॉन्ट, बट एट द सेम टाइम he is very very open to conversations, you know. And I would have tons of them. I hope he didn't get bothered. And I think
the direction that he's given me, you know, it's been so particular. Like, he literally, to the point. In Mard Maratha, Ji. You know, when I'm saying these lines to Sadashiv, yeah. he came to me and he said, "Us ek line pe na, give me that slight smile that makes me feel that you know him for a very long time." Because we're meeting after a long time in that song. Two in a line while lip syncing, give that smile that makes me feel that you've known him for a long time. It's such a lovely cue, and it's poetic in itself. Precise. It's very precise. Like, I knew what to do. Yeah. And now when I asked him in Mard Maratha, "Can I dance?" he gave me a very specific direction. He said no, because he said, "You are not supposed to be dancing. This is a celebration of your return." So the thing is, he doesn't fall into those traps either. He is always maintaining character. Like, even in Manmeh Shiva, agar aap notice karunge. I am not exuberant just because mujhe gana mila hai. Yeah. Wo Sadashiv Rao Bhav hi hai. Yeah. He is not supposed to just go out of character. Sari diwaare bhi, sari talwa. It's not that. It is. He's so we controlled him. Yeah. Because he's talking to his people. That. He's talking to these people that have been traveling with him for the last few months. He's connecting with his own people. So when I'm talking to my own, I don't have to be sari diwaare bhi. It is because they've been living together. And that feeling that he gives me, as an actor, makes me confident that less is more. Yeah. And there is a certain charm I feel when he gives specific direction, like I said. That's probably actually his real life. It's so beautifully graceful. And the Shiva that you are, your Parvati, Sunita ji ko bulaya jaye, who has handled this mammoth task of producing. Let's please put our hands together for this wonderful lady who's brought and produced this movie Panipat for us. Please, everybody. Who even right now is worried ki, are Ajay Adul ko bulao, are Ajay Adul ko bulao. She's first. You want to just quickly tell us how difficult has this period film been as compared to the others that you all have done? On behalf of my co-producer Rohit Shalatkar and Vision World and AGPPL, I welcome you all and thank you for being here. Actually, this time the vision was shared with Vision World and Ashutosh. We put the numbers on the vision and helped to release it. My HODs, Nitin Desai, Neeta Lulla, they have an amazing synergy with Ashutosh. So obviously you see what you see. My DOP, Murli, he is just this calm, silent pillar that's such a support. And of course, Vikram Gaikwad, who's a magician when it comes to look. So obviously it's a full team that has done what they have. Of course, the captain is Ashutosh, and the vision always begins like that. Of course, there is one thing that nobody would know and I would want to share is that, you know, when the earlier two meetings were happening with Vision World, which would happen in town, and every time there was a dinner that we went to, guess who was there? There was Mr. Anil Ambani. Least did we know that the universe was always and rather making us travel towards Reliance. And so I want to thank Shibashis and the Reliance team for giving us a worldwide release. And of course, I definitely want to mention Sunil Wadhwa, who's been instrumental in getting Reliance and us together. So thank you very much. And I hope as much as you enjoy every bit of the song and all, you will enjoy the film. I'm really keeping my fingers crossed. Oh, how and I have to say that all, you know, when a man thinks of female characters and cannot see them weak, Ji. Wants to see them strong, it is somewhere also related to a strong woman that he has in his life. Yeah. And I feel she is completely every bit of the strength how of Parvati Bai. Thank you so much. Bless you and thank God for the music from this wonderful duo. We have all wept, cried, celebrated, all thanks to their... I think the screen mammothness is actually in their studios. Pata nahi studio hai ki bada ground lete honge. Ajay Atul, please come up on stage. Woohoo! Okay, so why I didn't take their name when I said the HOD is because both Ashutosh and I, we knew that we would make the film here and they would take it here. Oh my God. So, that's what they are, my star duo. Yeah.
यू नो आप हमेशा आप खुद का ही रिकॉर्ड ब्रेक करते रहते हैं, आप इतने लोग हमारे इंस्ट्रूमेंटेशन करेंगे, इतने करेंगे, इसके लिए कुछ अलग किया, कुछ ज़्यादा आई मीन एज बीइंग एज महाराष्ट्रियंस आई डोंट थिंक इतनी रिसर्च लगी होगी, बट डिड यू एक्चुअली इंट्रोड्यूस एनी इंस्ट्रूमेंट दैट प्रोबेबली वाज रेलेवेंट इन द 18th सेंचुरी? एक्चुअली सबसे पहले सबको नमस्कार, और मैं सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा और अभिनंदन करना चाहूँगा ये तुतारी वालों का, तुमचं खरंच आभार, बिकॉज आजकाल असे बघायला मिळत नाहीत आणि आमचंच इन्स्ट्रुमेंट आहे, आमचंच इन्स्ट्रुमेंट गायब होत जातं आहे, सो तुम्ही इतकं छान वाजवत आहे मगाचपासून इन सिंक, सो तुमचं दोघांचंही कौतुक, खूप खूप छान. सो हेच आम दिस इज वॉट आवर 18th सेंचुरी इज मोस्ट इम्पॉर्टंट इन्स्ट्रुमेंट इज. And the way we started brief, Ashu sir, हमको जिस उन्होंने पहला brief जो बताया ना, तब ये नहीं लगना चाहिए क्योंकि इतनी तुतारी बीच बीच में हम सुनते हैं, तो मोस्टली वो पॉलिटिकल जगहों पर ही ज़्यादा सुनाई देती है, तो उनका ये कहना था कि ऐसा ना लगे कि ये तुतारी हमने वहाँ सुनी है. आज अगर आप मनमेश्वर अगर आप अभी यहाँ पर नहीं सुनाई देंगे, लेकिन जो भी एप्पल या जो भी ऑडियो फॉर्मेट जो अवेलेबल है वहाँ पर सुनेंगे, यू विल लिसन समथिंग न्यू तुतारी इन टू इट, बिकॉज इट उसको हम लोग कॉल बुलाते हैं, जिसको मतलब इंग्लिश में कॉल कह सकते हैं, मराठी में उसको हाड़ी कहते हैं, वो हाड़ी है, एक यहाँ से देता है, फिर वो वहाँ से देता है, फिर तीसरा देता है, चौथा देता है, इकट्ठा मिलके एक वो एक फौज बनाते हैं अपनी, और फिर सब लोग इकट्ठा तुतारी देते हैं, क्योंकि 1.5 लाख की फौज है, तो यहाँ से वहाँ पता चलना चाहिए कि अभी यहाँ चालू करना है, चालू करो, इट्स लाइक दैट. वो ये एटमोसफियर होना था, और वो हमने क्रिएट करने की कोशिश की इसमें कि कितना पॉसिबल है, तो हमने वो बड़ा सा स्टूडियो लेके, कैन यू कैन नॉट इमेजिन, एक वो कोने में तुतारी वाला खड़ा है, ये कोने में खड़ा है, ऐसे हम लोग एक्चुअली ऐसे हमने रिकॉर्ड किया. इट साउंड्स ऑसम, लाइक इट्स साउंडिंग सो वेल, एंड ऑफ कोर्स आवर ओन ढोल्स, आवर ओन ताशा. ये देखो, ये फिल्म करने का मौका हमें मिलना, ये हमारे लिए बहुत बड़ा सौभाग्य है, क्योंकि अगर अजय अतुल ये फिल्म का म्यूजिक नहीं करते तो शायद अजय अतुल ये फिल्म प्रोड्यूस कर देते. ये फिल्म इतनी ज़रूरी है हमारे लिए, हम जब बचपन में इसकी किताबें पढ़े, इसकी हिस्ट्री पढ़े, हम लोगों को ऐसा लगता था यार ये एक स्टोरी है, जो आशीष सर ने कहा वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, कैसे हुआ ये इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्यों हुआ, क्या वजह थी, ये वजह लोगों को बताना बहुत ज़रूरी चीज़ है, और इतनी सारी स्टोरीज ऐसी पानीपत को लेके, इतनी सारी स्टोरीज है, उसमें से कई पॉइंट ऑफ व्यू आपको इस फिल्म में दिखाई देंगे, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो हम लोग जिस दिन स्टोरी सुन रहे थे ना, हम लोग शाम तक स्टोरी सुन रहे थे, हम लोग ऐसे ही थे, मतलब टोटली मेसमराइज, और दूसरे दिन उठे और हम लोग 5 दिन के लिए सिटिंग को गए थे. आई एम जस्ट टेलिंग मेनी थिंग्स राइट नाउ, बट 5 दिन के लिए सिटिंग को गए थे, हम लोग को कहीं लगा नहीं था कि हम लोग एक गाना भी खत्म करके आएंगे. कैन यू इमेजिन, हमने 5 दिन में 5 गाने खत्म किए. ये इन्फॉर्मेशन आपने जो बाकी प्रोड्यूसर को दी है, अब वो सोच रहे होंगे कि आशु सर के लिए 5 दिन में 5 गाने बहुत नाइंसाफ. वन मोर थिंग अबाउट इट, बिकॉज सब्जेक्ट पानीपत था. Please call upon stage Shubhashish Sarkar sir. Thank you so much for making this such a success. And you know, before a movie goes out, you have to see its reach, and you've already reached it there, sir. Thank you. मतलब आपके लिए important था कि this should be a grand project, and that's why you want to undertake it. Is that how it was for you? See, from Reliance's perspective, I think. The basic philosophy in any this content creation journey we follow is that it's always a writer director's medium. So for us, when we get an opportunity to work or get associated in any manner with Ashutosh, Sunita and their team, it's a moment of pride. Yeah. And we'll give our all might in terms of taking the movie globally. Of course, not only in India, of course, will have a very wide reach, and also globally to have the biggest reach for this film. Because as many of them have told before this, before me, that it's very important to tell this story. It is very important to tell this story to reach across to as many audiences.
And yes, I mean, ultimately, it is Ashutosh's vision, and our journey will be to work with him and associate with him and then take this journey to as many audiences as possible. So lovely. Kitni filmen aapne ki hain jisme ek Marathi undertone aapne diya hai. Of course, Marathi film industry ke liye bhi. But would you say, I'm sorry, I know it's asking too stark, ye aapka taj hai in terms of presenting Marathi historical sound? The culture, you're saying, yeah, the sound. Through the sound, yeah. मुश्किल सवाल इनको दे दिया जवाब या मुश्किल सवाल मुझे दे दिया एक्चुअली क्या होता है एवरी फिल्म हमारे लिए एक क्वेश्चन मार्क बन के आती है जिसका एक जवाब देना बहुत ज़रूरी है म्यूजिकल लैंग्वेज में बट आई वुड से कि ये फिल्म हमारे लिए इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है हम लोगों ने रिसर्च किया है पानीपत के बारे में तो ये जैसे अजय ने कहा कि हमारी इच्छा थी कि ये फिल्म बननी चाहिए इस पर फिल्म बननी चाहिए किसी ने अगर नहीं की तो हम लोग उसको करेंगे और जब ये फिल्म के बारे में हमें पूछा गया और आशुतोष गोवारीकर जी ने पूछा है जो मैग्नम जिनके फिल्में इतनी एपिक विजुअल होते हैं और जो थॉट होते हैं तो इमीडिएटली वो एक सरप्राइज था एक ड्रीम था हमारे लिए पूरा होना दूसरा एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा हमें बहुत बचपन से हमारी एक सपना था कि कभी जावेद साहब के साथ काम करने का मौका मिले तो आशु सर की और ये फिल्म की वजह से जावेद साहब के साथ काम करने का मौका मिला उनके साथ बैठने का उनके थॉट्स सुनने का मौका मिला तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है हम दोनों के लिए जो कहीं पर भी म्यूज़िक सीखे नहीं है और कभी किसी ही एंगल से फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुकात नहीं रखते थे सो लवली आपकी बकेट लिस्ट आपने बहुत सारी यहां पे चेकलिस्ट की है शुड वी ओपन द क्वेश्चंस टू मीडिया प्लीज हु वुड आस्क द फर्स्ट क्वेश्चन टुडे वही है भाई पानीपत की पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई दिस इज सिमरन सिंह फ्रॉम फर्स्ट पोस्ट थैंक यू सर Every time you come up with the screen, मतलब जो भी आता है भले ट्रेलर हो मर्द मराठा और नाउ मन में शिवा यू आर जस्ट सरप्राइजिंग अस एवरी टाइम मेरा सवाल आपसे आशुतोष सर whenever you bring a vision to a screen to a big screen so there is something around जो मतलब controversial हो ही जाता है मतलब my question to you is a concern कि जो पीछे अभी हाल फिलहाल हमने को सुना था that again some community has taken a stand against the film and they are saying ki, you know it is tod marod ke facts dikhaye ja rahe hain and if I'm not wrong kuch aapke ghar ke bahar bhi kuch protest hua tha and you have taken a police security so please tell us about that what is happening when you depict history cinematically always questions arise about how much has been included in the film and also what has been excluded जब आप एक इतिहास की किताब लेते हैं तो आपके पास बहुत सारे पन्ने होते हैं सारा इन्फॉर्मेशन उसमें डालने के लिए दैट्स व्हाट इट्स कॉल्ड एन अकाउंट बट व्हेन यू ब्रिंग सिनेमैटिक हिस्ट्री टू स्क्रीन यू हैव टू डिडक्ट यू हैव टू कीप अ पाथ रेडी यू हैव टू हैव अ डायरेक्टिव कि आपकी कहानी कहाँ शुरू हो रही है कहाँ पर जाके ख़त्म हो रही है तो कुछ लोगों को ऑब्वियसली एक ऑब्जेक्शन नहीं कहूँगा एक डाउट था कि क्या हमारी फैमिली इसमें आप दिखा रहे हैं कि नहीं दिखा रहे हैं तो वो डाउट क्लियर हो गया कि मल्हार राव होलकर जी हैं जनको जी शिंदे शमशेर बहादुर दत्ता जी शिंदे महाज जी शिंदे नाना फडणवीस बलवंतराव मेहंदड़े अंताजी मानकेश्वर विंसुरकर पुरंदरे यशवंत पवार ये सब के सब इस फिल्म का हिस्सा हैं इनके अलावा और कितने सारे हैं बिकॉज ये जब निकले थे मराठा पुणे से तो 40,000 की फौज निकली थी और पानीपत पहुंचते पहुंचते 50-60-70 तक हो गई थी बिकॉज कुछ गठबंधन उन्होंने किए राजाओं के साथ तो इतने सारी यहाँ पे इसमें अलग अलग जाति के लोग अलग हिंदू मुस्लिम सब ये पूरी एक बहुत ही कोऑपरेटिव काइंड ऑफ आर्मी रिसोर्स आर्मी एंड आई थॉट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्रिंग दिस टू स्क्रीन तो जाहिर है कुछ ना कुछ सवाल उठेंगे सॉल्व हो जाएंगे मेरे हाथ खुले हेलो दिस इज साक्षी फ्रॉम E24 ऑन योर राइट यू आर सिटिंग रियली सिक्लूडेड आई केम लेट तो ओके माय क्वेश्चन टू यू इज कि आफ्टर द ट्रेलर हैज लॉन्च ट्रेलर का काफ़ी कंपैरिजन बाजीराव मस्तानी मूवी से हो रहा है एंड स्पेशली संजय जी का जो किरदार है
उनका जो लुक है वो सब बोल रहे कि एकदम खिलजी जैसा है जो रणवीर सिंह का पद्मावत में था, तो उन कंपैरिजन से आप कितना सहमत हैं? थैंक यू। कंपैरिजन हमेशा होगी, जैसे मैंने जब जोधा अकबर बनाई तो मुझे डायरेक्ट कंपैरिजन किया गया मुगल आजम के साथ, हालांकि कोई कनेक्शन नहीं है लेकिन मुगल पीरियड है, अकबर है। जब बाजीराव आई तो जोधा अकबर से कंपैरिजन, कोई कनेक्शन नहीं है। पद्मावत आने से पहले जब पद्मावत का ट्रेलर आया तो वो बाहुबली से कनेक्ट हो गया। आई थिंक वी एज एन ऑडियंस हम जो प्रीवियस हिट या जो प्रीवियस फिल्म हमको पसंद आई थी उसके साथ हम इमीजिएटली कंपैरिजन करते हैं, जो अच्छी बात है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारी केस में डबल डोज ये है कि इस फिल्म में जो जनरेशन है सदाशिवराव भाऊ का जो किरदार है ये बाजीराव का नेक्स्ट जनरेशन है। बाजीराव और चिमाजी अप्पा दोनों भाई थे, चिमाजी अप्पा का बेटा सदाशिवराव भाऊ है, तो 20 साल के बाद की कहानी है ये। तो जाहिर है कपड़े पहनावा, उनका जो घर है शनिवार वाड़ा, वो वही होगा, तो इट्स ऑटोमेटिक, इट्स नेचुरल दैट यू विल फील कैच दिस इज अ कंपैरिजन। एंड मैं कहता हूँ कंपैरिजन अगर है तो अच्छी बात है, क्योंकि बाजीराव बहुत अच्छी थी, तो इट्स अ गुड थिंग दैट एटलीस्ट वी हैव अ गुड कंपैरिजन। इन्वेडर्स हमेशा आते रहे, आक्रमणकारी जिनको हम कहते हैं, तो उनका एक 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 पहनावा है जो कॉमन होता है। बट हमने क्या किया है, एक ही इमेज है अहमद शाह अब्दाली जी की जो पेंटिंग है, और वो एक ही पेंटिंग है जो उनकी पेंटिंग ये इस तरह के थे ऐसे दिखाते हैं, उसी को हमने किया हुआ है। तो इसके बाद वो किसी और से कंपैरिजन होते हैं तो आई एम होपिंग दैट इट डजंट गेट कंपेयर्ड विद एनी अदर फिल्म, दैट्स द अटेम्प्ट वी हैव मेड, बट आई होप इफ यू कंपेयर कंपेयर टू द या द कैरेक्टर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड दैट्स इट। या सर वन मोर क्वेश्चन, जैसा आपने कहा कि यू नो ये बात हुई कि कम्युनिटी को प्रॉब्लम है, ऐसे आपकी नहीं कोई भी हिस्टोरिकल फिल्म आती है तो लोग आ जाते हैं फिर उनको न्यूज़ चैनल्स पर बुलाया जाता है एंड ऑल दैट, क्या आपको लगता है कि ये कम्युनिटीज़ जो स्टैंड लेती हैं उनका उनको एक्चुअली वो इतने सेंसिटिव नहीं है बट दे आर डूइंग इट फॉर 2 मिनट्स ऑफ फेम, डू यू थिंक दैट? नहीं, मैं नहीं सोचता ऐसे, बिकॉज मुझे लगता है कि आज क्या हो गया है, जो डिजिटल एज है ना इसमें सेलफोन्स हमारे हाथ में आ गए एंड नॉलेज हमारे हाथ में आ गया है, पावर हमारे हाथ में आ गई। मैं कुछ भी देख के इमीजिएटली उसमें रिएक्ट कर सकता हूँ। मैं अगर एक हलवाई के पास गया हूँ, मुझे वहाँ पे हलवा खाया अच्छा नहीं लगा, मैं कर सकता हूँ कि हलवा बहुत बुरा है यहाँ का, तो इन दैट सेंस आई कैन रिएक्ट इमीजिएटली टू एनीथिंग। सो वेदर वो मुझे लगता है कि वो रिएक्शन आना ज़रूरी है और हमें उसका सॉल्व करना ज़रूरी है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। हाई योर सेंटर राहुल यर फ्रॉम द फिल्मी चर्चा, मेरा सवाल कीर्ति जी और अर्जुन सर से है। सर जब भी कोई रियलिस्टिक फिल्म बनती है या कोई बायोपिक होती है तो इस पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी डायरेक्टर की और राइटर्स की हो जाती है कि अच्छे से लिखा जाए ताकि कोई मिस्टेक्स ना हो फिल्मी पर्दे पे दिखाने में, बट एज एन एक्टर आपकी भी एक जिम्मेदारी होती है कि खुद भी एक रिसर्च हो, क्योंकि आँख बंद करके आप फिल्म कर नहीं सकते डायरेक्टर और राइटर के लिखे के बाद, तो आपने पर्सनल लेवल पर आप दोनों क्या रिसर्च रहा आप लोगों का पर्सनल लेवल पर? देखिए सबसे पहली चीज़ जैसे अजयतुल सर ने कहा, जैसे आशु सर ने कहा, ये कहानी आई थिंक एवरी महाराष्ट्रन इज़ अवेयर ऑफ दिस वॉर दैट वाज फॉट, मे बी एवरी इंडियन इज़ नॉट अवेयर। तो मैंने आशुतोष सर को मेरी इंसाइक्लोपीडिया मान के और उनसे बातचीत करके, बिकॉज देखिए अगर मैं किताबें खोलूंगा, जैसे उन्होंने कहा ही हैज़ रिटन अ स्टोरी वेर ही इज़ इंक्लूडेड द थिंग्स दैट वी कैन यूज इन आवर फिल्म इन दैट ड्यूरेशन टू टेल अ स्टोरी, सो आई नीड टू कनेक्ट विद हिम टू से कि सर आपने क्या क्या सोचा है, मैं आपके थ्रू ही ये हिस्ट्री जानना चाहूँगा। क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि आप में से काफ़ी सारे लोग ने सुना होगा पानीपत की लड़ाई हुई थी, जंग हुई थी, इतिहास में जो हमको विन और लॉस लिख दिया गया, लेकिन डिटेल हमको किसी को नहीं पता। और जब हिस्ट्री बुक साथ में है तो फिर क्या हम रिसर्च करेंगे? एंड जेन्युइनली इट्स नॉट अबाउट, सी आई कैन रिसर्च इट, आई कैन टेल यू, मैं आपको झूठ बोल सकता हूँ कि मैंने 100 किताबें पढ़ी, मैंने सिर्फ एक आदमी के साथ समय बिताया और जितना समय हो सका, जितनी बातचीत कर सका, जितना उनसे परख सका, जितना मेरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग थी आई अब्सॉर्ब फ्रॉम हिम, बिकॉज हिस्ट्री ऑफ दिस टाइम इज वेरी वास्ट, आई डोंट वॉन्ट टू गेट कन्फ्यूज, आई फोकस्ड ऑन माई कैरेक्टर, बिकॉज सदाशिव राव भाऊ लाइक यू सेड जब एक बायोपिक ये तो खैर एक जंग की फिल्म है, I treated it like, okay, I will do justice to my character because there is a captain who will take care of the world, who will take care of the story. I tried to focus on what he wanted, what his interpretation from the history was that Sadashiv Rao Bhau was. He was eventually a warrior. He was eventually somebody who was a leader with a certain amount of silent resilience. He was somebody who believed that this is what he was meant to live for and die for. There was a certain gravitas, a certain carriage that he had, where he had complete confidence and belief in his decision making.
He was also a vulnerable man. Now, these are layers that a human being has. वो शायद किताबों में आपको इतनी आसानी से नहीं मिलते, लेकिन जब आप डायरेक्टर के साथ समय बिताओ, the compassion he had towards his people, the worry he had for the women that traveled, the way he faced the enemy, even though there was a certain understanding that maybe we are less, they are more. ये जो layering होती है, ये अगर आप देखें तो किताबों से आगे बढ़ती है. ये एक genuine दिल से आने वाली emotion होती है, where you have to feel the vulnerability of being responsible for 100,000 people standing behind you. जब हर हर महादेव चिल्लाना है, उसके लिए अगर मैं किताब पढ़ भी लूँ, अगर मेरे दिल से वो किरदार निकल के नहीं आएगा, अगर मैं उसे असिमुलेट नहीं करूँगा, तो कहीं ना कहीं कुछ कमी रह ही जाएगी. तो आई फॉलोड हिज विजन फॉर माई कैरेक्टर एंड आई हैव इम्प्लिसिट फेथ दैट द फिल्म ही विल डू जस्टिस टू द हिस्ट्री ऑफ इट. अगर मैं ज़्यादा हिस्ट्री में घुस जाता तो फिर मैं डायरेक्ट करने की कोशिश करता, वो गलत बात है. आई ऑल्सो वांट टू ऐड दैट आई मीन आई डिड ऑब्वियसली ट्राई टू रीड अ लिटिल बिट. मेरी हिस्ट्री बहुत ही बुरी है, मैं मेरी शॉर्ट टर्म मेमोरी है, तो मैं पढ़ के एग्जाम दे के भूल जाती हूँ. बट टू बी ऑनेस्ट, पार्वती बाई के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं लिखा गया है. आप अगर ढूंढेंगे भी तो आपको बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, बेसिक चीज़ें मिलेंगी. देर इज़ अ लॉट टू पार्वती बाईज़ कैरेक्टर विच आई फील हैज़ ऑल्सो कम फ्रॉम हिम. सो एंड आई कम्प्लीटली लाइक हिम. आई बिलीव दैट I'm a director's actor and I feel like he is the one who's who has the vision, who's directing the film, who's showing you the film. So his directions is what is my history. Like I have to follow only that. Yes, because there is Marathi flavor in it. That wo main Maharashtra nahi hu, main Punjabi hu, to mujhe ye samajhna tha ki agar main Marathi play kar rahi hu to main Marathi dikhni chahiye. जब मैं चल रही हूँ मेरी बॉडी लैंग्वेज जो है वो उनकी तरह होनी चाहिए. जब मैं मराठी बोल रही हूँ तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं पहली बार बोल रही हूँ, मैं बोलती आ रही हूँ ये. सो या टू सॉर्ट ऑफ मेक श्योर दैट इज़ पॉलिश्ड, आई डिड सॉर्ट ऑफ यू नो डिड डू माई होमवर्क. एंड आई रिमेंबर हैविंग दिस कॉन्वर्जेशन ऑन द फैक्ट दैट जब हम पीरियड फिल्म्स करते हैं तो एक वो होता है कि अदब होनी चाहिए, एक पॉइज से चलना चाहिए, इस तरह से पोज करना चाहिए, इस तरह से बैठना चाहिए. एंड ऑन दैट ऑल्सो आई फील लाइक आई हैड अ वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन विद हिम वेयर आई वॉज लाइक यू नो आई एम नॉट बिहेविंग एग्जैक्टली लाइक दैट, आर यू ओके विद इट. सो ही वॉज लाइक हु हैज टोल्ड यू दैट दे बिहेव लाइक दिस, वेयर डू वी नो दिस फ्रॉम. सो आई थिंक यू हैव टू गेट पार्वती बाईज बॉडी लैंग्वेज एंड नॉट द फैक्ट दैट यू आर डूइंग अ पीरियड फिल्म एंड द बॉडी लैंग्वेज हैज टू बी दैट. अगर आप इनके जवाब सुने तो यू विल अंडरस्टैंड ही इज वेरी सिस्टमैटिक, वेरी करेक्ट, ही इज वेरी श्योर अबाउट व्हाई ही इज मेकिंग द फिल्म एंड व्हाट ही इज डूइंग. इवेंचुअली हमको किरदारों को पर्दे पर लाना है, वो असली लगने चाहिए, थ्री डायमेंशनल होने चाहिए. टू डायमेंशनल होंगे अगर हम सिर्फ बाय द बुक ऐसे करेक्टली कर ले, लेकिन अगर हमारे एक वल्नरेबल इनोसेंट मोमेंट में इफ़ यू सी द बॉडी लैंग्वेज ऑफ अ वल्नरेबल मैन ऑल्सो. सदाशिव राव भाव ऑफकोर्स वॉज अ वॉरियर बट ही वॉज ऑल्सो अ नॉर्मल पर्सन. तो जो एक हीरो होता है वो अपने चार दीवारी के अंदर इंसान भी होता है. तो आई थिंक इट्स अ टेल ऑफ ह्यूमन स्पिरिट इवेंचुअली. दैट इज वॉट दीज मैन वर, दे वर ह्यूमन बींग्स हु पुट आवर कंट्री बिफोर एनीथिंग एल्स. तो आई थिंक वो अगर इमोशन आएगा फिल्म में ना, बाकी सब अपने आप आ जाएगा. सो जस्ट एन एडेंडम टू दैट कि मेरा इतिहास का जो सोर्स है वो शेजवलकर साहब हैं, जिन्होंने पहला अकाउंट लिखा 1761. और पुणे स्थित जो हिस्टोरियन हैं जिनका नाम है पांडुरंग बलकावड़े जी, जिन्होंने कुछ हज़ार सेमिनार्स किए हैं जस्ट ऑन पानीपत, वो ऑफिशियली फिल्म पे हैं. तो दीज आर माई टू सोर्सेज. अर्जुन जी, आपसे दूसरा सवाल ये था कि आपके करीबी दोस्त रणवीर सिंह इससे पहले इस तरह की फिल्में तीन कर चुके हैं, वो इस तरह का किरदार. तो फिल्म शुरू होने के बाद आपकी कभी मुलाकात हुई, उन्होंने आप अपना एक्सपीरियंस कभी आपसे शेयर किया हो? पहली बात तो उन्होंने एक ही फिल्म की है, बाजीराव मस्तानी, जिसमें वो पेशवा बने थे. तो वो तीन पीरियड फिल्म. अच्छा, व्हिच वाज द थर्ड? रामलीला पद्मावत. ओके, नहीं ठीक है, चलो खैर वो हम साइड में हटा देते. जी हम एक्टर्स हैं, हम दोस्त भी हैं. हम कई तरह की फिल्में करते हैं जो ओवरलैप हो जाती हैं इन टर्म्स ऑफ जॉनर, बट इवेंचुअली कहानियाँ अलग होती हैं. तो वी ऑलवेज इंटरैक्टेड एट अ फ्रेंडली लेवल. वी डोंट गो इनटू डिटेल्स ऑफ डिस्कसिंग वर्क एवरी टाइम वी मीट. आई मीन, हालांकि जब 83 की वो फोटो दिखाता है तो मैं कहता हूँ बहुत अच्छी लग रही है, और आई विल शो हिम एन इमेज ऑफ व्हाट वी वर शूटिंग एंड ही विल से. सो बट इवेंचुअली सी, वी आर फ्रेंड्स. वी डोंट गो इनटू टॉकिंग अबाउट वर्क बियॉन्ड अ पॉइंट, बिकॉज इट इज नॉट समथिंग दैट आई थिंक इज एथिकल ऑल्सो टू बी डिस्कसिंग वन फिल्म एंड अनदर फिल्म विद ईच अदर, बिकॉज डायरेक्टर्स के विजन्स अलग होते हैं. I might corrupt my thinking if I ask Ranveer, तूने कैसे किया था?
या तूने कैसे सीखा था. बहुत चीज़ें ऐसी होती है वे यू टू ट्रस्ट द डायरेक्टर. एंड फॉर एग्जाम्पल आई हैड आस्क्ड हिम दिस क्वेश्चन, इट्स बिकॉज यू स्पोक अबाउट रणवीर. आई हैड आस्क्ड हिम, आई सेड नॉट द डायलेक्ट. ही सेड आई डोंट वॉन्ट टू गेट इन टू द डिटेल ऑफ द डायलेक्ट बिकॉज इट इज अ ड्रामेटिक फिल्म दैट डील्स विद अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन दैट पीपल हैव टू प्रोसेस एंड अंडरस्टैंड. वी मेक द फिल्म फॉर द एंटायर कंट्री. इफ यू स्पीक विद अ डायलेक्ट that is fine, but even if you don't speak with the dialect, the emotion has to translate and people have to understand the story of the film. He made a firm choice. He said, I don't want you to get into the nitty-gritties of it. And as a Maharashtrian, he said, I do not have this thing that you need to prove ki tumhe Marathi aati. He said, jahan pe zarurat hogi, aur humne istemal kiya jahan pe ata maghar nahi, ata apan ladai thi. Yeah, so wherever zarurat thi. Hi, that is basically how I followed it, and I didn't get into too much details with my fellow friends about it because it's a very individual process also. I think you can have the chat post the film. Yeah, we can discuss it post. We can compare notes. But Ashu, he got really excited seeing the trailer, so I'm happy. Ashu, aapko aur the entire team ko badhaiyo. Trailer is superb. कितना एक फिल्म आप जो करते हो उसके बाद एक लंबा समय हो जाता है आपकी दूसरी फिल्म के लिए, because you always think big, एक बड़ी फिल्म. तो ये एक आपकी आदत बन गई कि यार जो भी करना है कुछ बड़ा ही करना है, कुछ हिस्टोरिकल करना है. एंड वाइल राइटिंग पानीपत, हाउ मच टाइम डिड यू टेक, डिड यू हैव दैट थॉट के अर्जुन कृति लाइक आप ऑलवेज यू थिंक ऑफ द कैरेक्टर लाइक हु इज गोइंग टू प्ले व्हाट, तो समथिंग अबाउट दैट. एंड डू यू फील लाइक यू नो यार छोटी फिल्म नहीं करनी है मुझे, तो स्ट्रेस लेना है तो बड़ा वाला स्ट्रेस लेना है. आई थिंक ये थॉट कहीं ना कहीं गुजरा जरूर होगा. मजा नहीं आता ऐसा. नहीं नहीं, बट जब हर फिल्म मेरी जो ख़त्म होती है, अगर हिस्टोरिकल है तो फिल्म करते वक्त और ख़त्म होते वक्त मैं कसम खाता हूँ कि अगली फिल्म दो किरदार होंगे, एक घर होगा स्विट्जरलैंड में होगा और उनके बीच कहानी है, एक एक रात की कहानी है, कॉस्ट्यूम भी ज़्यादा नहीं. सर ये कैसी कसम है जो जो हर बार टूटती है? हर बार टूटती है बिकॉज मुझे थीम जो है वो अगर थीम अट्रैक्ट करता है जिसमें द थीम हैज़ टू बी यूनिवर्सल थीम, उस थीम के पीछे अगर एक बड़ी कहानी है तो फिर आई लाइक टू चूज इट. एंड एज आई सेड मेरा वो थीम चूज, मैं इसे हमेशा कहता हूँ कि हमें अभी छोटी फिल्म बनानी चाहिए, बट जब बड़ी फिल्म जब दिमाग में आती है तो मैं पूछता हूँ, ओके लेता हूँ, फिर मैं शुरू करता हूँ. जहाँ तक स्क्रिप्टिंग का सवाल है, मुझे एक डेढ़ साल लगा स्क्रिप्ट लिखने के लिए. और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब स्क्रिप्ट मैं पूरा हिस्ट्री रिसर्च करके पूरे कैरेक्टर्स क्रिएट कर रहा था तो मुझे हमेशा स्क्रिप्टिंग के वक्त ही पता होता है कौन सा एक्टर इसे प्ले करेगा. हर बार वो एक्टर मिलता है ऐसा नहीं है. दिस टाइम व्हेन आई रेड द डिस्क्रिप्शन आई रियलाइज दैट सदाशिव भाऊ एक योद्धा है, सेनापति है, स्टबन आदमी है, अड़ियल है, और ये इसमें ताकत इतनी है कि अगर ये सेना में अगर अगर शत्रु में घुस गया तो लाइक अ रग्बी प्लेयर 10-12 को ले जाएगा. तो मैं सोचने लगा किसको लूँ, एंड सीधा अर्जुन का ही नाम आया मेरे माइंड में. तो मैंने लिख दिया कि ये अर्जुन करने वाला है ये रोल, इसको मैंने पूछा ही नहीं था. बरेली की बर्फी और हीरोपंती मुझे इतनी पसंद आई थी कि मुझे लगा था कि ये लड़की अगर पार्वती बाई महाराष्ट्रन करेगी तो शायद बहुत अच्छा लगेगी, अच्छी लगेगी. तो आई पुट हर नेम. एंड संजय दत्त के बारे में मैं सोचता था कि इतने साल हो गए बीन अ को एक्टर विद हिम, नाम कभी मौका नहीं मिला है. तो मैंने संजय से पूछा कि यू नो संजय, हाउ कम यू हैव नॉट डन अ हिस्टोरिकल बिफोर? ही सेड नोबडी आस्क्ड मी. सो ब्रो, Panipat, historical. He said, yeah, I'm doing it. So, but I am very fortunate कि हमारी पहली मीटिंग में ही अर्जुन said yes, कृति said yes, and मुझे वो जो कास्ट मैंने डेढ़ साल से मैं लिख रहा था नाम, वो मुझे कास्ट फिल्म में आज मिली है. So I'm very very happy with that. But मैं ये कहना चाहूँगा on a side note, जब इन्होंने narrate की और जब discussion हुई और मैंने बोला sir it sounds amazing, I would love to be a part of it etc. तो उन्होंने एक पासिंग नोट पे जाते जाते चलो फैंटास्टिक, वील फिगर एवरीथिंग आउट, और तुम्हें टकला होना पड़ेगा इस पिक्चर के. तो दैट वाज नेवर द कॉन्वर्सेशन स्टार्टिंग पॉइंट, दैट वाज द फिनिशिंग. कि अब तो तुम कर रहे हो, अब तुम फिगर आउट कर लो बाकी सब कुछ. तो वो मेरे लिए था. अच्छा, मेरे लिए पहली चीज थी यार मैं कैसे लगूंगा. तो फुल क्रेडिट टू हिम, ही वॉज वेरी वेरी सर्टन आई वुड लुक अ सर्टन. एंड देन eventually jab hamari aur meetings hui, he showed me the imagery that he had, the images that he had of Sadashiv Rao Bhau, the paintings that were there, and even I realized yaar ki chalo ye kar sakte hain, ye ho sakta hai.
And then he did a proper look test to convince the fact that everybody is on the right note also. In that. How was it for you also, Arjun? Like, hamesha humne dekha tha ki pap se hamesha aap bachte the, wo jo look, when you had to cover your head. Sabko topi pehna raha tha, khud bhi topi pehna raha tha. Last question, please. We have a show. I think the amazing part was that he had full conviction it'll look good. We did a look test with the bald cap and all everything first almost 6 months prior, and then we were convinced and everything fell into place. Jab finally, aaj kya tarikh kya hai aaj? 23rd. So exactly, pichle saal 15 November, 16 November ko maine apne baal mundwaye the, aur wo ghera shindi rakhi thi humne exactly ek saal pehle. और मुझे याद है हम महबूब में कर रहे थे उसके बाद एंड सर केम टू द वैन एंड वी डिड एवरीथिंग और मूछ ऐसे हो गई और सब कुछ हो गया तो ऐसा यार अब इसको छुपाना भी तो पड़ेगा बिकॉज आई ऑब्वियसली वांटेड इट टू लुक अ सर्टेन वे व्हेन इट केम ऑन स्क्रीन तो मैंने टोपियाँ पहनने शुरू की आज जब मैंने टोपियाँ निकाली सारी बिकॉज अब जरूरत नहीं पड़ती आई रियलाइज मैंने बहुत ज़्यादा खर्चा कर दिया था टोपियाँ पहनने में और आप लोग से छुपाना पड़ा था इवन दो आई वॉन्टेड टू रोम अराउंड इट वॉज क्वाइट अननर्विंग टू हाइड इट ऑल द टाइम बट It's worth it. I think you should auction those. Have you already done it? No, that is part of the, actually, honestly, that was. Abhi tumne Sorry. As an auction. Sorry. Kani, but I wanted to do something nice with it. So I've kept it for after the release. I'll do something. But I think it's amazing that it comes together in the film. Film mein acha dikhta hai, toh sab jaiz hai. Kuch kharaab photos hain ki topi pehen ke, woh bhi jaiz hai. And I also realized recently that I don't have a single picture with him except for the one where I'm hiding his face because we couldn't click pictures. Toh mere liye bahut bada achievement hai ki hume 7 mahine lage film ki shoot khatam karne mein. Humne December end mein chalu ki thi aur June mein khatam ki. आप में से किसी के पास मेरी बॉल्ड लुक नहीं थी इसके पहले की फिल्म के पर्दे पे आ जाए तो आई थिंक आई डिड अ वेरी गुड जॉब एंड थैंक यू फॉर हेल्पिंग मी डू दिस जॉब ताकि लोगों को ये फिल्म में अच्छी तरह दिख पाए ओके टीम पानीपत टीम पानीपत टीम पानीपत से मेरा एक सवाल है जिस तरीके से पानीपत सेलिब्रेट्स द ब्रेवरी एंड वैलर ऑफ मराठा एम्पायर इट्स अ न्यू चैप्टर इन मराठा एम्पायर वैसे ही एक और फिल्म आई है विच इज सेलिब्रेटिंग द मराठा एम्पायर विच इज तानाजी सो व्हाट एज अ फिल्म मेकर आशु सर व्हाट यू वांट टू से अबाउट इट एज एन एक्टर कृति एंड अर्जुन व्हाट यू वांट टू से अबाउट इट एंड एज अ म्यूजिक कंपोजर अजय अतुल सर व्हाट यू वांट टू से अबाउट द फिल्म हर हर महादेव उसमें भी हमारा एक गाना है यार वो भी हमारी फिल्म है तानाजी यू कैन नॉट इमेजिन हमारे लिए इतने बड़े स्टार है लाइक महाराष्ट्र के लिए तानाजी हम सरदार तानाजी सुबेदार तानाजी हम लोग उनके पौड़े से हम हमारा हमारा करियर शुरू हुआ तानाजी के पौड़े से तो हमारे लिए वो जो कथा है वो गाथा से कम नहीं है और हमें बहुत खुशी है वो फिल्म से जुड़ने के लिए भी तो हम वो फिल्म को भी उतनी शुभेच्छा उतनी शुभकामना देते हैं अच्छा होगा वो भी क्या ट्रेलर है सुपर अमेजिंग चीज है दैट उस जमाने से इतनी सारी कहानियां हैं जो आनी चाहिए बड़े पर्दे पर जो दर्शाई जानी चाहिए आई थिंक It is so amazing. We are in that time, in that place where today there is an audience to watch the stories that maybe they've heard of. Now, puri dunya ko wo kahaniyan dekhne ka mauka milega. To chahe Panipat ho ya Tanaji jo film hai jo Ajay sir kar rahe hai. I think it just shows the amount of stories that are hidden in our history. And instead of looking west for ideas, I think we can just look into our own history and give these stories for our kids to grow up and know that there were brave people that made sure that India is what it is. I think we have a very brave director in Ashutosh sir and everybody who joined him in this journey. We really, really thank you for being here. One last question. Oh God, please make it quick. We really let her ask. Let her ask. Thank you. Either. Actually, the picture ke piche chupi hui hai. But she got very excited when Ashu sir did Sanju sir's imitation. Her phone suddenly came. अरे ये वो मेरा. अरे boomerang नहीं है. अच्छा कृति आपसे सवाल है यहाँ पे अर्जुन को मराठी सिस्टम मालूम है स्टाइल मालूम है यहीं के हैं अजय अतुल तन्ना काय सांगायचं त्यांना सगळंच माहिती आहे सेम विद आशुतोष एंड मैम आपको मराठी कितना टफ गया या कितना इजी गया और कितना इन लोगों ने रैक किया या नहीं किया नहीं नहीं बिल्कुल नहीं तो मैं बहुत अच्छे से बोल नहीं सकती हूँ मैं पिकअप कर सकती हूँ वर्ड्स बट मला समझ ला सो आई अंडरस्टैंड वॉट एवर यू आर सेइंग आपने इधर जो बोला सब समझ में आया तो कोई टांग नहीं खींच सकता था क्योंकि समझ में आ रहा था गुड वन आई जस्ट वांट टू ऐड वन थिंग प्लीज वॉच द फिल्म द वे शी हैज उन्होंने जिस तरह से मराठी बोला है आमच्या मराठी लोकांना पण आवडणार बट आई हैव टू से दैट ड्यूरिंग द फिल्म ना मुझे बहुत जैसे मुझे हो रहा था कि और डाल दूं और बोल लूं तो मैं हर डायलॉग के आगे पीछे ना सर को बोलती थी सर ये इसमें इसको क्या बोलते हैं मराठी में एंड आई यूज टू ऐड इट एंड बाय द एंड ही वाज लाइक तू सबसे ज्यादा मराठी बोल रही है पूरी फिल्म में और तुझे मराठी नहीं आती सो लवली कैन वी प्लीज टेक अ मोमेंट या ऑन जस्ट अ क्लोजिंग नोट आई जस्ट वांट टू से दैट 3-4 पीपल हु कुडंट बी हियर टुडे राजू खान कोरियोग्राफी बोथ द सॉन्ग्स मर्द मराठा एंड मनमेह शिवा जी म्यूजिक अनुराग कुडंट बी हियर टुडे जावेद साहब इज ट्रैवलिंग And we really miss him.
Baba. And, Baba. And yeah. But bro, he's there, bro. Yeah, yeah. Sanjay हमारे साथ ही है. Oh God! Can you just take the mics, please? We'd like you all to please pose for media. Everybody, picture time. And thank you all for being here. What a wonderful gathering for all of us to celebrate this beautiful